नांदिया खुर्द जो लोगों से आम जनता से मैं राय ले रहा हूँ। इस बार जो 2023 के चुनाव आ चुके हैं, रणभेरी बज चुकी है, तो आप अभी जो हमारे करंटली विधायक है आपके दिव्य जी ने कैसा काम कराया, आप किससे खुश हो, क्या है? काम बढ़िया करे हो कांग्रेस सरकार। अच्छा, बहुत खुश हाँ कांग्रेस हूँ। अच्छा, और पानी टंकी हूँ, हड़का हूँ, अच्छा, दूजी सहायता हूँ, अच्छा, हर मतलब तरीके हूँ काम फुल करायो। अच्छा। रोड़ा कितनी बनी ना? रोड़ा घनी बनी, खूब बनी है। रोड़ा तो चिंदड़ी नांदी बन गई, अच्छा, एक गम चिंदड़ी नांदी बन रही है। अच्छा, और गाँव में मुड नाकी को 4 दीवारी शमशान हो गई है, पानी टंकी बन गई है। खूब काम हुई, खूब काम हुई। और आगे भी काम हाल चल रही है, स्कूल भी होगी, खूब काम हुई कांग्रेस। और लाइट के बारे में समस्या नहीं? ग्रामीण क्षेत्र में ढाणिया में क्या नहीं, लाइट फुल सुविधा है, कोई समस्या नहीं। मतलब सब तो सरकार में आवे कि आवे है, बाकी समस्या कहीं को मतलब कम है, पण लागुड़ी थे लोगों ढोलकियां सब है को लाइट घर में नहीं है। एडो घर तो नहीं है कि वंचित लागुड़ी करीब लागुड़ी है, पण एक दो घर एडा कोई वंचित रही काम चले हाल लड़की बात को, बाकी करीब हुई है। कहने मतलब दिव्य जी आप खुश हो? आप दिव्य जी काम खुश है, काम बिल्कुल खुश है एकदम। कहने मतलब सरकार में आपको बढ़िया काम हुई हो? हम कांग्रेस सरकार मारवा से मैं तो देखा सब बढ़िया काम हुई और रोड़ा बना आपके बना साहब आप बढ़िया साहब। वहाँ तो दिव्य राजिया दिव्य राजी हो, क्यों गाँव आपको? चिंदड़ी चिंदड़ी का नाम आप? राजू सिंह। राजू सिंह जी। कहना मतलब दिव्य जी बढ़िया काम करा रही है? बढ़िया करा रही साहब। हमारा तो पानी बढ़िया आ रही हो, अच्छा, रोड़ा बनाई दी, अच्छा। बढ़िया काम चल रही हो। और आप कोई काम है तो बात करो पूरी। हाथों हाथ। मतलब दिव्य में कोई काम करो तो यूं तो नहीं है कोई के आपको हुणे ही को करे नहीं मैं तो कहा बात करा तो होने साहब। बिल्कुल मतलब आप खुश हो? खुश समय तो दिव्य जी दिव्य जी बात हुए सीधी डायरेक्ट फोन लगाओ बात हुए इन बता हम विदेश लाई कहीं कर सके हाथ में अगले घर जावा तो हाजिर है, बुलावा तो हाजिर है, फोन बात हाजिर हुए। अब काम मांगा तो पूरा अगलो लेकिन काम है बिल्कुल हाथों हाथ करे और तुम काम करो सही जनता रो काम सही जनता काम पूरा हो रही हो। बिल्कुल ना आप पूरा खुश हो? कहना बिल्कुल एकदम खुश है इस बार दिव्य जी बिल्कुल तय दिल हूँ। कितना वोट हूँ दिव्य जी? हम दिव्य ने कोशिश आई है कि 20,000 वोटों जीतने की कोशिश है। पहल के 25,000 जीते तो अब के कहीं 20 क्यों करो? अब के कोई कैंडिडेट की आगे पता ऊँगा। अच्छा, इन वाज जो है कैंडिडेट किया कैंडिडेट के हड़मान उतारान के उजड़ उतार भले हड़मान उतार के समाज में इनका आगे पता ऊँगा जना बस कोशिश तो आई रहे। मैं तो कहा 20 को 30 हुए 40 हुए मैं तो पूरा खुश रहा पर हम कई बातें करे तो हुना आइडियो दिव्य जी थारा काम हो रही हो बराबर? दिव्य जी मार काम घणे हो रही हो, बराबर काम हो रही हो। जाल नांदी रहूं बराबर काम हो रही हो, कदी कोई कमी नहीं। काई नाम आप? मां नाम बाबू बाबूजी सारण। सारण। हाँ तो आपके जाल नांदी में रोड़ा बढ़िया बनी? रोड़ा बढ़िया बनी, टंकी बन गई। अच्छा, एक टंकी मोटी एक बड़ बना दी, दूसरी कैट गांव में पानी नहीं पहुंचा दूसरी बना दी। कभी थंबा भाकर माते मिंदर ओबिन माते थंबा चढ़ा दिया, तार तोड़ा दिया। भाकर मात कहीं कोई मिंदर बनूड़ो? मिंदर बनीडो मिंदर रोड। अच्छा, रोड बन गई बटे। हाँ बाप जी किया? बाप जी रो बटे महादेव जी महादेव जी भोलेनाथ को? भोलेनाथ को कहना मतलब कृपा है पूरी? पूरी कृपा है। कोई टाइम कहो तो पर दादी रात रो लोहनियो यार काम करियो हाथों हाथ। आप भी खुश हो दिव्य जी? आप खुश हो? बढ़िया दिव्य जी ठीक है बढ़िया एकदम। आप काम करे एकदम कोई भी काम है कदे मिलो तो आप एकदम फोन मत बात हुए पूरी बात है आप? हाँ खुश हो आप पूरा? एकदम खुश। मतलब हर काम छोटो मोटो कोई काम पड़े तो आप दिव्य जी कदे जा सको मिल हाँ सको? कदी जा सका। यूं नहीं है कि मिले कौन दिव्य जी आप काम बराबर नहीं हुए? हाँ कदी जा सका मिल सका। कोई काम है तो कोई समझे तो फोन करा तो पर काम कर दे। तो आप आई सरकार चाहो के बड़े पाचा? आई सरकार चाहूँ मैं तो अच्छा, पूरे तोर तन मन वोट दे क्या पाची कांग्रेस आवे? बस कांग्रेस आओ एकदम आई चवा साहब एकदम सरकार तय दिल हुआ चवा और गरीब वास्ते राम है इतनी बात है। अशोक जी मुख्यमंत्री बहुत बढ़िया काम करियो। लाइटें फ्री करी? लाइटा फ्री कर दी, राशन फ्री कर दियो, किट बांट दिया फ्री, पानी फ्री आ रियो है। मोबाइल वालों कहीं है कि मोबाइल केयन दिया केयन को दिया? हम नहीं बिल्कुल मानत मिलिया। अच्छा, क्या विद्वान ने दियो या बच्चिया ने दिया विद्वान दिया जीव वो तो नियम है जीव बोले और हम आडे मिले नरेगा में हर कोई दिया? हर एक ने मिले को मिल जाए धीरे धीरे बाद नहीं मिल जाए पर मिलता मिलता बोले एक हाथ कई के फोन कुपाई दो फायदो नहीं है? नहीं फायदो हुई कुपायदो क्यों हुई? नहीं के भाई बच्चिया ने छोटा बच्चिया ने बच्चा ने देनो की बच्चिया ने पढ़े थी कोई टाइम में तू जाई और कुपायदो कोई चीज हुई नुकसान की कोई दो के है बात कहते कई भावना आप रही है जजियों कहते उनका कहना मतलब दिव्य जी आप पूरा खुश तय दिल हूँ। अच्छा, कांग्रेस हूँ आज तारीख में एकदम खुश रहा आगे भी खुश रहे वहाँ। अच्छा, आपको कुल मिला हर बड़े चवा में तो अच्छा आईडी सरकार है आगे आस्ते बड़े चवा गरीबों वास्ते बहुत बढ़िया काम करियो बड़े आडो सरकार करती रहे ठेर हां एक मां आपके बढ़िया वोट पड़ी दिव्य जी फुल वोट पड़सी। अच्छा, ना कहना मतलब दिव्य जी खुश है बहुत बढ़िया काम है। मैं आर के मीडिया यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पे आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और फॉलो करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।